नमस्कार पाणीपाग खबर आप समस्त को स्वागत आसूची बड़ वर्षा राज्य को प्रबल वर्षा नहीं सूचना रखिला पाणीपाग केन्द्र 25 आरंभ हो पारे प्रबल अति प्रबल वर्षा 3 दिन पर्यंत लगी बिजुली घड़घड़ी सह वर्षा वज्रपात 24 घंटे राज्यर 18 जिला को कालबैशाखी जनित वर्षा वज्रपात नहीं सूचना रखिला विभाग आज रातिर समस्त जिला मान घड़घड़ी सह वर्षा वज्रपात संभावना थिबा बेले राज्य में ग्रीष्म प्रभाव एवं भी जारी रही 44 डिग्री छुईची पश्चिम ओडिशार तापमात्रा झारसुगुड़ा आज 44 डिग्री छुईची तापमात्रा सर्वाधिक तापमात्रा रेकर्ड कर पाणीपाग केन्द्र एवं आगामी 3 दिन पर्यंत यह स्थिति लगी रहीब 3 दिन पर राज्य में बदल पाग आसूची वर्षा वर्षा नहीं सूचना रखिला पाणीपाग केन्द्र तेज नजर पकातु कौन रही आज पाणीपाग को नहीं बड़ अपडेट केउ सब जिला मान कालबैशाखी जनित वर्षा वज्रपात आज राति देखा मिल और केउ सब जिला मान भीषण गुड़गुड़ी और ग्रीष्म प्रभाव नहीं सतर्क रहा विभाग एवं परामर्श जारी है पूर्व वीडियो को लाइक चैनल को सब्सक्राइब और शेयर करूँ यह फेसबुक देखुले निश्चय पेज को फॉलो लाइक शेयर और कमेंट करने जमा भी भूलु नहीं। तो भारतीय पाणीपाग विभाग आईएमडी जारी सूचना कहूँ सारा राज्य में गुड़गुड़ी सांग को ग्रीष्म प्रभाव जारी रही आहरी 3 दिन धरी यह स्थिति लगी रहा नहीं सूचना रखी पाणीपाग केन्द्र 3 दिन पर राज्य में बदल पाग आसूची प्रबल वर्षा एपटे 24 घंटे राज्यर 18 जिले में कालबैशाखी जनित वर्षा वज्रपात नहीं मयूरभंज सतर्क रहा येलो वार्निंग जारी कर सर्वाधिक वर्षा वज्रपात आगामी 24 घंटा नवरंगपुर मालकानगिरी कोरापुट रायगड़ा गजपति गंजाम कंधमाल नयागढ़ जिला को जारी होती येलो वार्निंग दक्षिण ओडिशार समस्त जिला मानक प्राय अंचल में वर्षा वज्रपात सांग को बिजुली घड़घड़ी लगी रही 30 ରୁ 40 किलोमीटर बेगर पवन बहिबा सह गुड़ी किंबा 2टी स्थान में घूर्णिझड़ देखा मिल उपकूल और ओडिशार केउझर मयूरभंज बालेश्वर भद्रक जाजपुर केन्द्रापड़ा जगतसिंहपुर कटक खोर्धा पुरी और यार पार्श्ववर्ती जिलागुड़िक बिजुली घड़घड़ी सह वर्षा वज्रपात लगी रही समस्त जिला मानक प्राय अंचल में घूर्णिझड़ संभावना थिबा बेले पवन बेग 30 ରୁ 40 किलोमीटर रहिबा सह भयंकर वज्रपात देखा मिल सूचना देछि विभाग आज राति आसंता काली सकाळ मध्य समस्त जिला मानकु येलो वार्निंग जारी होइछि तबे सारा राज्य में देखा मिलुछि एबे भीषण गुड़गुड़ी सांग को ग्रीष्म प्रभाव थमिबार ना नेउनी गुड़गुड़ी सांग को ग्रीष्म प्रभाव उपकूल में भयंकर गुड़गुड़ी देखा मिलुछि सर्वाधिक गुड़गुड़ी केउझर मयूरभंज बालेश्वर भद्रक जाजपुर केन्द्रापड़ा जगतसिंहपुर कटक खोर्धा पुरी नयागढ़ गंजाम गजपति जिले में देखा मिलुछि एवं पाणीपाग विभाग मिलुथिबा सूचना अनुसार आगामी 24 घंटा मध्य समस्त जिला मानकरे एभली स्थिति लगी रहिबो एवं भयंकर ग्रीष्म प्रभाव बा हिट वेव नहीं केउझर संबलपुर झारसुगुड़ा बलांगीर जिला पाणीपाग विभाग आगामी 24 घंटा सतर्क सूचना जारी होइछि।